इसे ध्यान से सुनिए। अमेज़न जंगल पृथ्वी पर मौजूद सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट है। यह 5.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है, यानी कि यह इतना बड़ा है कि हमारे भारत जैसा देश 2 बार इसमें समा सकता है। अमेज़न जंगल में 390 अरब से भी ज्यादा पेड़ मौजूद है और यहाँ के पेड़ बहुत भारी और विशालकाय हैं, जिस कारण यहाँ की जमीन पर सूर्य की किरणें भी नहीं पहुंच पाती। इसे रेन फॉरेस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर ज्यादातर समय बारिश होती रहती है और यही वह जंगल है जहाँ दुनिया का सबसे खतरनाक जीव ग्रीन अनाकोंडा भी पाया जाता है। और हम अपनी सांस लेने के लिए जो ऑक्सीजन प्रयोग करते हैं उसका 20% अमेज़न जंगल से ही आता है। 390 अरब पेड़ों से